الحمد لله الذي أدبنا بالقرآن الكريم وهذب أخلاقنا بسنة صاحب الخلق العظيم ودعانا إلى مكارم الأخلاق بالحكمة والموعظة الحسنة والأسلوب الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرؤوف الرحيم البر الكريم، وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا ومولانا محمدًا عبد الله ورسوله الهادي إلى صراط مستقيم الداعي إلى دين قويم. صلوات ربي وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عن أم المؤمنين عائشة الصديقة بنت الصديق رضي الله تعالى عنهما قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما النساء شقائق الرجال. رواه أبو داود وأحمد والترمذي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. میرے دینی بھائیوں، دینی بہنوں، معلمات اور متعلمات، آج کی ہماری یہ ملاقات، ہماری یہ نشست اور بیٹھک، یہ اللہ کی نسبت سے ہے، اللہ کے دین کی نسبت سے. اور جو نشست، جو اجتماع، جو مجلس اللہ کی نسبت سے منعقد ہوتی ہے، اللہ کے دین کی نسبت سے منعقد ہوتی ہے، اس مجلس پر، اس اجتماع پر اللہ تبارک و تعالی کی خصوصی رحمت ہوتی ہے. فرشتے اس مجلس کو گھیر لیتے ہیں، اللہ تعالی اس مجلس پر سکینہ نازل فرماتے ہیں. تو یہ بڑی مبارک مجلس ہے، اور دین کی نسبت سے جو مجلس منعقد ہوتی ہے اس کے آداب بھی ہوتے ہیں. تو جب ہم آداب کی رعایت کے ساتھ بیٹھیں گے اور اخلاص کے ساتھ، عمل کے جذبے سے، توجہ کے ساتھ دین کی بات کریں گے اور دین کی بات سنیں گے، تو انشاءاللہ اس سے ہمیں دنیا میں بھی فائدہ ہوگا اور آخرت میں بھی فائدہ ہوگا. آج کی اس مجلس میں جو گفتگو ہوگی وہ اصلاً خواتین سے متعلق ہوگی، اور ضمناً حضرات بھی مخاطب ہوں گے اور انشاءاللہ ان کا بھی فائدہ ہوگا. اس لیے کہ مرد اور عورت یہ الگ نہیں ہیں، بلکہ یہ دونوں مل کر کے مکمل ہوتے ہیں، پورے ہوتے ہیں. اور دنیا کے تعلق سے جو نظام زندگی ہے، یا آنے والی زندگی میں جو کچھ ملنے والا، عطا ہونے والا ہے، اس کے لیے جو احکام و عوامر، نواہی و زواجر ہیں، وہ سب دونوں کے درمیان مشترک ہے. لیکن میں نے بتایا کہ آج کی گفتگو میں اصلاً جو مخاطب ہیں وہ ہماری بہنیں ہیں، اور زیادہ تر گفتگو انہی سے متعلق ہے.
और गुफ्तगू का जो उन्वान है वो इस्लाम में औरतों का मकाम व मर्तबा, इस मौजू को ध्यान में रखें। इस्लाम में औरतों का मकाम व मर्तबा, इसी मौजू से मुतालिक गुफ्तगू होगी। इस्लाम ने, क़ुरान ने, सुन्नत ने औरतों को जो मकाम व मर्तबा अता किया है, न इस्लाम के आने से पहले किसी मज़हब और किसी दीन और धर्म ने औरत को वो मकाम व मर्तबा दिया था, न इस्लाम के आने के बाद। इस वक्त दुनिया में जितने मज़ाहिब और अदियान हैं, किसी भी मज़हब ने, किसी भी दीन और धर्म ने औरतों को वो मकाम देना तो दूर की बात है, वहाँ तक उनकी सोच भी नहीं। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दौर और जिस ज़माने में तशरीफ़ ले आए, और जब आपको खिलात नबूवत से सरफराज किया गया और ताज नबूवत आपके सर मुबारक पर सजाया गया, उस वक्त औरतों के बारे में अरबों का जो तसव्वुर था, अरबों का जो तसव्वुर था, उसको अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम की मुतअद्दद आयात में बयान किया। मैं सिर्फ एक आयत पढ़ूंगा, उससे आप अंदाज़ा लगाएं कि इस्लाम के आने से पहले औरत की क्या हैसियत थी दुनिया में। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वइज़ा बुशिरा अहदुहुम बिल उन्था ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتبارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون। उस वक्त का जो मुआशरा था, जो माहौल था, लोगों की जो फिक्र और सोच थी वो अजीब थी। इस्लाम के मानने वाले जब उसको पढ़ते हैं, उसको सुनते हैं और उसको सोचते हैं तो अजीब सा महसूस होता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब किसी के यहाँ बच्ची पैदा होती थी और लोगों को इत्तला मिलती थी कि घर में बच्ची पैदा हुई है, तो बजाय उसको खुश और मसरूर होने के उसका चेहरा फ़क़ हो जाता था, उसका चेहरा उतर जाता था, वो रंजीदा और गमगीन होता था और अंदर अंदर घुटता रहता था, घुटता रहता था, घुटता रहता था, घुटता रहता था कि ये क्या हो गया। अब उसके सामने दो राह हैं, ये तवारा मिनल कौम, अल्लाह ताला कहते हैं कि ये शख्स जिसके यहाँ बच्ची पैदा हुई है, ये लोगों से छुपता फिरता था कि लोग क्या कहेंगे, इसके यहाँ बच्ची पैदा हुई, कल ये किसी का साला बनेगा, कल ये किसी का समधी बनेगा, कोई इसका दामाद बनेगा, कोई इसका बहनोई बनेगा, तो लोगों से छुपता फिरता था, किसी को मुंह दिखाने के काबिल अपने आप को नहीं समझता था, शर्म से पानी पानी होता था अगर किसी से आमना सामना हो गया, नज़र उठा के बात नहीं कर सकता था, निगाहें उसकी झुकी रहती थी, क्यों, बेटी पैदा हुई, घर में बेटी पैदा हुई। अब उसके सामने दो राहें होती थी, या तो बेटी को जिंदा रखे, उसको खिलाए पिलाए, परवरिश रखे, परवरिश करे और मुआशरे में जलील और ख़ार होकर ज़िंदगी गुजारे, या फिर ये कि बच्ची को हटा दे, कत्ल कर दे, मार डाले, जिंदा दफन कर दे और फिर कौम के अंदर सर उठा करके, सर ऊंचा करके ज़िंदगी गुजारे। ये कैफियत थी, ये तवारा मिनल कौम मिन सूइ मा बुशर बिह अयुमसिकुहु अला हून अम यदसुहु फित तुराब। ये मैंने सिर्फ एक आयत करीमा पढ़ी है कि उस
सूरत हाल को अल्लाह तबारक व तआला ने खुद कुरान करीम में बयान किया। उस वक्त यहूदियत भी थी, आज भी यहूदियत है। यहूदियों के यहाँ औरत का क्या मकाम है? कुछ भी नहीं। ईसाइयत है, ईसाइयों के यहाँ औरत का क्या मकाम है? कुछ भी नहीं। आप यूरोप को देख लें, वहाँ औरत एक टिशू पेपर की हैसियत है औरत की। गर्ब में, अमेरिका में, बरतानिया में, फ्रांस में, कनाडा में, पूरी दुनिया यूरोप में आप देख लें, वहाँ औरत की हैसियत टिशू पेपर से ज़्यादा की नहीं है। ना उसकी कोई इज्जत है, ना उसका कोई मकाम है, ना उसकी कोई हैसियत। लेकिन उस वक्त जब इस्लाम आया, जब कुरान आया, जब नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात और हिदायत आईं, तो अल्लाह के नबी ने, अल्लाह की किताब ने, अपने नबी की प्यारी सुन्नत ने, उनके अक़वाल और अफ़ाल ने औरत को जो उरूज बख्शा है, उनके मकाम मर्तबे को जितना उठाया है, इतना उठाया है कि अगर आप उसको देखना चाहें तो आपके सर से टोपी गिर जाएगी। औरतों के मकाम मर्तबे को कुरान और हदीस ने इतना ऊंचा किया। अल्लाह ने अपनी बंदियों को और अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मत की माँ और बहनों को इतना ज़्यादा उनको एज़ाज बख्शा और उनकी तकरीम की और बिल्कुल मर्दों के बराबर रखा। मर्दों को औरतों पर किसी भी एतबार से कोई फौकियत नहीं है। याद रखिएगा, मर्दों को औरतों पर किसी भी एतबार से कोई फौकियत और बरतरी हासिल नहीं है, ना दुनिया के एतबार से, ना आखिरत के एतबार से। अल्लाह ताला ने बिल्कुल बराबर रखा। अभी मैंने आयत करीमा पढ़ी, अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहन नास तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा। ऐ लोगो, डरो अपने उस रब से। ऐ लोगो, डरो अपने उस रब से। रब किसको कहते हैं? रब कहते हैं उस ज़ात पाक को जिसने आपको आदम से वजूद बख्शा। रब कहते हैं उस ज़ात पाक को जिसने वजूद में लाने के बाद आपकी बका के असबाब मुहैया फरमाए, कदम कदम पर आपकी दस्तगीरी करता है, आपको संभालता है, आपको सहारा देता है, आपकी हालत रवाई करता है, आपकी मुश्किल कुशाई करता है। रब किसे कहते हैं? रब उसे कहते हैं कि जिसके कब्ज़े कुदरत में हर एक की बागडोर है, बगैर उसकी मर्जी और उसकी मशीयत के कोई सरे मुंह इधर उधर नहीं हो सकता, उसे रब कहते हैं। या अय्युहन नास तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम। ऐ लोगो, डरो अपने उस रब से जिसने तुम सबको पैदा किया। किसे पैदा किया? फरमाया, मिन नफ्सिन वाहिदा, एक जान से पैदा किया, एक शख्स से पैदा किया, एक ज़ात से पैदा किया। अब मेरा सवाल है, आप बोलें, वो कौन ज़ात था, वो कौन शख्सियत है? बोले, खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा। तुम सबको आज दुनिया में जितने इंसान हैं, चाहे वो मर्द हों चाहे औरतें हों, जितने आके दुनिया से जा चुके, जितने कल क़यामत तक आएंगे, अल्लाह ताला फरमाते हैं, खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा। जो चले गए उन सबको, जो मौजूद है उन सबको, जो क़यामत तक आएंगे उन सबको अल्लाह ने मिन नफ्सिन वाहिदा एक रात से पैदा किया है। कौन सी रात? हज़रत आदम की रात। किसकी रात है? हज़रत आदम की। सिलसिले इंसानियत की वो पहली कड़ी है, खिश्त अव्वल है, सबसे पहले अल्लाह, इसीलिए उनको अबुल बशर कहा जाता है, इंसानों के बाद हमारे जद्दे आला। आगे फिर फरमाए, वखलक मिन्हा ज़ौजहा, वखलक मिन्हा ज़ौजहा, और फिर उन्हीं से अल्लाह ताला ने उनका जोड़ा बनाया। वो जोड़ा कौन है? उसको हम क्या कहते हैं? हव्वा माई।
पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पैदा किया अपनी कुदरत से बग़ैर तवालुद तनासुल के जो असबाब राय जो उसे हट करके मिट्टी से बनाए, और फिर उन्हीं से उनकी बाई पसली से उनका जोड़ा बनाया हज़रत हव्वा को, और फिर उन दोनों के ज़रिए से कितने मर्द औरत अल्लाह ताला ने दुनिया के तूल अर्ज में फैला दिए। फैला दिया नहीं फैला दिया। ये आयत करीमा मैंने इसलिए पढ़ी है सिर्फ ये बताने के लिए कि औरत और मर्द दो अलग चीज़ें नहीं हैं, औरत और मर्द दो अलग चीज़ें नहीं हैं, मर्द कुल है औरत उसका जुज है। जैसे जुज कुल का मोहताज होता है इसी तरीके से बग़ैर जुज के कुल भी कुल नहीं बनता। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अभी मैंने हदीस सुनाई हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं, अबू दाऊद तिर्मिज़ी अहमद की रिवायत है, कहती हैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्नमन निसाउ शक़ाइक़ुर रिजाल, औरतें मर्दों ही का एक हिस्सा है, औरतें मर्दों ही का ही एक हिस्सा है। दुनियावी एतबार से भी अल्लाह ताला ने औरतों और मर्दों में बराबरी रखी है। आयत करीमा अल्लाह ताला फरमाते हैं, लिर्रिजाली नसीबु मिम्मक्तसबु वलिन्निसाई नसीबु मिम्मक्तसबन, चाहे दुनियावी एतबार से औरत कोई काम करे चाहे उखरवी एतबार से औरत कोई काम करे उसका बदला उसको मिलेगा, वो उसकी मुस्तहिक। चाहे दुनियावी एतबार से मर्द कोई काम करे या दीनी और उखरवी एतबार से मर्द कोई काम करे उसको उसका बदला मिलेगा, वो उसका मुस्तहिक। मिसाल के तौर पर दुनियावी एतबार से काम करे, मर्द तिजारत कर रहा है, तिजारत के ज़रिए से आमदनी हो रही है, नफ़ा हो रहा है, तो उस आमदनी और उस नफ़ा का मालिक कौन है? बोले भाई ताजिर। मर्द तिजारत कर रहा है और उस तिजारत से आमदनी हो रही है, नफ़ा हो रहा है, तो उस माल का मालिक कौन बनेगा? मर्द बनेगा, जो तिजारत कर रहा है वो बनेगा। और अगर औरत तिजारत कर रही है, अगर औरत तिजारत कर रही है और फिर उससे आमदनी हो रही है, नफ़ा हो रहा है, तो उस आमदनी उस नफ़ा का मालिक कौन बनेगा? औरत बनेगी, औरत बनेगी, कोई फ़र्क नहीं। मर्द कमाएगा, जो कमाएगा मर्द उसका मालिक है। औरत जो कमा रही है, जो कुछ कमा रही है, औरत उसकी मालिक है। बाप का है जब देगी तब बाप का है, शौहर का है जब अपनी खुशी से देगी तो शौहर का है। जैसे मर्द अपनी खुशी से जिसको देगा उसका है, अगर वो अपनी खुशी से किसी को नहीं दे तो किसी का नहीं, उसी का है। इसी तरीके से औरत को जो कुछ मिला है वो औरत का है, उसकी मिल्क है, उसका हक है। ज़ोर ज़बरदस्ती उससे न उसका बाप ले सकता है, न उसका शौहर ले सकता है, न उसका भाई ले सकता है, न उसका बेटा ले सकता है। ये उसकी मिल्क है, ये उसका हक है। देखिए इस्लाम ने बराबरी दिखाई कि नहीं दिखाई? एक टीचर है वो पढ़ाता है, उसको तनख्वाह मिलती है, वो तनख्वाह उसकी है, वो उसका मालिक है। एक खातून है वो उस आदाब शरीयत की रियायत के साथ दर्स व तदरीस तालीम व तालुम का फरीदा अंजाम देती है, उस पर उसको कुछ मिलता है, ये उसकी तनख्वाह है, उसकी मेहनत है। अब आप कहेंगे क्या औरत तिजारत कर सकती है? हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा ने जो हम सब की पहली रूहानी माँ है, उम्मुल मोमिनीन है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हरम हैं, उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम के ज़रिए से तिजारत किया था नहीं किया था? और नबी को मुजारबत के तौर पर मुल्क शाम माल तिजारत दे के भेजा था कि नहीं भेजा था? तो औरत तिजारत कर सकती है। इसी तरीके से
आदमी किसान है, काश्तकार है, वो खेत में काश्त करता है, जो पैदा हो पैदावार होगी वो उसका मालिक। इसी तरीके से औरत अगर वो जोताई बुआई करवाती है, जैसे भी उसको सहूलत है, तो जो पैदावार होगी वो उसकी मालिक। इसी तरीके से मर्द नमाज पढ़ेगा, नमाज पर जो अजर व सवाब मर्द को मिलेगा, इसी तरीके से औरत नमाज पढ़ रही है तो औरत को भी अजर व सवाब मिलेगा। ऐसा नहीं कि मर्द नमाज पढ़ेगा तो उसको ज़्यादा सवाब मिलेगा, औरत नमाज पढ़ेगी तो उसको कम सवाब मिलेगा। मर्द रोज़ा रखेगा तो उसको ज़्यादा सवाब मिलेगा, औरत रोज़ा रखेगी तो उसको कम सवाब मिलेगा, ऐसा नहीं। इसी को फरमाया للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن। आगे फरमाया واسأل الله من فضله, है मर्द तू भी अल्लाह से उसका फ़ज़ल मांगा कर, और ऐ मेरी बंदियों तू भी अपने रब से अल्लाह का फ़ज़ल मांगती रहा कर। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने आने वाली ज़िंदगी के ताल्लुक से जन्नत है, जन्नत की नियामतें हैं, ये हैं वो हैं, तो सिर्फ मर्दों से वादा नहीं किया है, औरतों से भी वादा किया। वादल्लाहुल मुमिनीन वल मुमिनाति जन्नतिन तजरी, अल्लाह ताला ने वादा किया है ईमान वाले मर्दों से भी और ईमान वाली औरतों से भी कि तुम अल्लाह ताला की इताअत और फरमाबरदारी करोगे, तो ये वादा ये वादा ये वादा। और ऐ अल्लाह की बंदियों तुम अल्लाह ताला की इताअत और फरमाबरदारी करोगी, उसका कहा मानोगी, उसकी बनकर उसकी मानकर ज़िंदगी गुजारोगी, तो तुम्हारे लिए भी ये है ये है ये है। कोई फ़र्क है नहीं। من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون। अल्लाह ताला कहते हैं तुम में का जो कोई मर्द हो औरत हो, शहरी हो देहाती हो, किसी भी खानदान और बिरादरी से ताल्लुक रखता हो, और पढ़ा लिखा हो बेपढ़ा लिखा हो, अल्लाह का बनकर अल्लाह की मान कर ज़िंदगी गुजारेगा, तो अल्लाह तबारक व ताला दुनिया में उसको सुकून की, राहत की, चैन की, इत्मीनान की, इज्जत की ज़िंदगी अता फरमाएंगे, मर्दों को भी औरतों को भी। और जब यहाँ से अल्लाह के यहाँ जाओगे तो तुमने जो कुछ किया है उससे बेहतर और उससे बढ़कर अल्लाह ताला तुमको बदला अता फरमाएंगे। ये इनाम सिर्फ, ये वादा सिर्फ मर्दों से नहीं औरतों से भी है। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमाति वल मुमिनीन वल मुमिनाति वल कानितीन वल कानिताति वस सादिकीन वस सादिकाति वस साबिरीन वस साबिराति। साथ साथ लेके चलना है कि नहीं चलना है मर्दों और औरतों? इन्नल मुस्लिमीन, इस्लाम लाने वाले मर्द, वल मुस्लिमाति, इस्लाम लाने वाली औरतें, والمؤمنين ایمان والے مرد, والمؤمنات ایمان والیاں, والقانتین والقانتات اطاعت و فرمانبرداری کرنے والے مرد, اطاعت و فرمانبرداری کرنے والی عورتیں۔ آگے 10 صفات اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی اور مردوں اور عورتوں کو ساتھ ساتھ رکھا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی جس طرح سے رب الرجال ہیں اسی طرح سے رب النساء بھی ہیں۔ جیسے مردوں کے خالق و مالک ہیں, ان کے مولا اور معبود ہیں, مردوں کے رب ہیں, اسی طریقے سے عورتوں کے بھی خالق و مالک ہیں, ان کے مولا اور معبود ہیں, اور ان کے رب ہیں, ان کے محبوب ہیں۔ جس طریقے سے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مردوں کی طرف نبی اور رسول بنا کر کے بھیجے گئے, اسی طریقے سے عورتوں کی طرف بھی نبی اور رسول بنا کر کے بھیجے گئے ہیں۔ جس طریقے سے قرآن کریم مردوں کے لیے اتارا گیا ہے, اسی طریقے سے عورتوں کے لیے بھی اتارا گیا ہے۔ جس طریقے سے حدیث مبارکہ کی مخاطب مرد ہیں, اسی طریقے سے حدیث مبارکہ کی مخاطب عورتیں بھی ہیں۔ قرآن کریم میں جہاں نماز کا حکم اللہ نے مردوں کو دیا عورتوں کو بھی دیا, روزہ رکھنے کا حکم اللہ نے مردوں کو دیا عورتوں کو بھی دیا, حج کرنے کا حکم, عمرہ کرنے کا حکم مردوں کو بھی دیا عورتوں کو بھی دیا, تقوی اور پرہیزگاری زندگی کی زندگی گزارنے کا حکم اللہ نے مردوں کو دیا عورتوں کو بھی دیا۔ تمام احکام میں دونوں کو ساتھ ساتھ رکھا ہے اور شریک رکھا ہے, ہاں کہیں کہیں مردوں سے الگ کر دیا ہے۔ عورت کی ایک شان ہے, عورت کی ایک شان ہے
जिसको शान निस्वानियत कहा जाता है। कहीं कोई हुक्म जो मर्दों को दिया गया है अगर वो औरतों की शान निस्वानियत के खिलाफ है, उस हुक्म को पूरा करने में, उस हुक्म पर चलने में औरत की शान निस्वानियत मुतासिर होती है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने वहाँ हुक्म में मर्दों से औरतों को अलग कर दिया। मिसाल के तौर पर जिहाद का हुक्म मर्दों को है ना, औरतों को नहीं है। क्यों? जिहाद करना औरत की शान निस्वानियत के खिलाफ है, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस हुक्म को उनसे, इस हुक्म से उनको मुस्तस्ना रखा, अलग रखा। एक मिसाल मैंने दिया ना, इसी तरीके से ईद की नमाज है, बकरीद की नमाज है, अजान देना है, खुतबा देना है, नमाज पढ़ाना है। अजान देने में आवाज़ बुलंद करनी पड़ती है ना, औरत की शान निस्वानियत के ख़िलाफ़ है। इसलिए कहा मेरी बंदियों तुम अजान मत दिया करो, इसलिए कि अजान देने में चीखना पड़ता है, आवाज़ बुलंद करनी पड़ती है, और ये तुम्हारी शान निस्वानियत के ख़िलाफ़ है। नमाज पढ़ाने में भी ये तुम्हारी शान निस्वानियत के ख़िलाफ़ है। खुतबा देना ये तुम्हारी शान निस्वानियत के ख़िलाफ़ है। तुम एक मुआशरे का कीमती अंसुर हो और इस कुर्रे अर्ज पर तुम्हारा वजूद अल्लाह तबारक व ताला का एक अजीम एहसान है, और तुम मर्दों के लिए अल्लाह ताला की तरफ से इंतहाई कीमती और अजीम तोहफा हो। और जो चीज़ जितनी कीमती होती है, जितनी कीमती होती है, जितनी कीमती होती है, उसको उतनी संभाल कर रखना पड़ता है, उसको उतनी संभाल करके रखना पड़ता है, उतनी छुपा करके रखना पड़ता है, उसकी उतनी हिफाजत करनी पड़ती है। इसलिए आप कुरान का मुताला करें, हदीस मुबारका का मुताला करें कि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने अपनी बंदियों के लिए कैसे कैसे अहकाम दिए हैं जिससे उनकी इज्जत शराफत और उनकी इफ़त और पाक दामनी और उनकी शान निस्वानियत मुतासिर ना होने पाए, वो महफूज रहे। बहरहाल मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि अल्लाह ने और अल्लाह के नबी ने अपने मानने वालियों के मकाम मर्तबे को बहुत ऊँचा किया है, बुलंद। कुरान करीम के एक आयत सुनाऊँ, अल्लाह ताला फरमाते हैं وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ मर्दों पर भी औरतों के उतने ही हकूक हैं जितने हकूक मर्दों के औरतों पर हैं। यही मतलब है ना, कहीं फ़र्क नहीं। इस मौजू पर मैं बयान क्यों कर रहा हूँ, ये खप्त मर्दों के अंदर होता है। बाद मर्दों के अंदर ये खप्त होता है कि हम मर्द हैं, हम मर्द हैं, हमारा मकाम मर्तबा ऊँचा है तुमसे, खप्त होता है बाद मर्द। और बाद ख़वातीन इससे बहुत ज़्यादा मुतासिर होती हैं और एहसास कमतरी का शिकार होती है, और फिर उनको शिकायत होती है, एतराज़ होता है। इसीलिए आज की गुफ्तगू में मैंने इस मौजू को इख्तियार किया कि ना मर्द किसी भी एतबार से औरतों को अपने से कमतर समझें, और ना औरतों को मर्दों के मुकाबले में एहसास कमतरी में मुबतला होने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वलहुन्ना मिस्लु लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, मर्दों के औरतों पर जितने हकूक़ हैं मर्दों पर औरतों के भी उतने ही हकूक। आगे का एक जुमला उसको भी कह देता हूँ, अल्लाह ताला कहते हैं वलिर रिजाल अलैहिन्ना दरजा, हाँ मर्दों को औरतों पर थोड़ी सी फजीलत दी गई है, फौकियत दी गई है, थोड़ी सी फौकियत दी गई है मर्दों को औरतों पर। लेकिन वो इसलिए नहीं कि मर्द औरत के सामने खींचे तने अकड़े और शेखी बगारे, में घर के निज़ाम को चलाने के लिए मर्द को औरत पर थोड़ा सा फौकियत दे दी गई। आप ये बताएं, ये मदरसा आपका है, अगर इस मदरसे में दो नाज़िम एक दर्जे के हो जाए मदरसा चलेगा? चलेगा मदरसा? नहीं।
एक नाजिम की एक राय है, एक नाजिम की दूसरी राय, और दोनों बिल्कुल एक रुतबे के हैं, एक दर्जे के हैं। वो अपनी राय पर अड़ा हुआ या अपनी राय पर अड़ा हुआ, निजाम दरहम बरहम हो जाएगा ना। समझ में आया? एक मुल्क में कहीं दो वजीर आजम देखा, दो वजीर दाखिला देखा, दो वजीर खारजा देखा, एक इलाके में दो प्रधान देखा, क्यों? निजाम दरहम बरहम हो जाएगा। अब ये कि हमारे जो घरेलू जिंदगी है, ये एक सल्तनत है, ये एक सल्तनत है, एक निजाम जिंदगी है, एक घर के दाखिली निजाम, एक घर का बाहर। अगर औरत और मर्द बिल्कुल बराबर इख्तियार के हों, अब औरत कह रही मेरी ये राय है, मर्द कह रहा है मेरी ये राय है, मर्द कह रहा है ये होना चाहिए, औरत कह रही ये होना चाहिए, और दोनों के दर्जे बराबर है, बताओ इख्तलाफ होगा कि नहीं? घर का निजाम दरहम बरहम होगा कि नहीं होगा? इसलिए अल्लाह ताला ने कहा कि मर्द की राय को औरत की राय पर एक गुना फौकियत है। अगर राय का इख्तलाफ हो जाए तो फिर वहाँ मर्द की राय को तरजीह दी जाएगी, ताकि ये निजाम दरहम बरहम ना होने पाए। सिर्फ इस हिकमत के तहत अल्लाह ताला ने मर्द को औरत पर थोड़ी सी फौकियत दे दी, कि अगर कहीं दोनों में टकराव की शक्ल पैदा हो जाए, इख्तलाफ की शक्ल पैदा हो जाए, तनाव हो जाए, इसकी ये राय, और दोनों अपनी राय पर अड़े हुए हैं, तो निज़ाम को दरहम बरहम होने से बचाने के लिए, खानगी जिंदगी के उजड़ने से बचाने के लिए मर्द की राय को फौकियत दे दी गई, इसकी राय पर अड़ा कर ये था। तो मैं ये कह रहा था कि दर्जे में दोनों बराबर। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने औरत को अलग अलग हैसियतें दी हैं, अलग अलग रूप बख्शे हैं। औरत कभी माँ के रूप में होती है, नहीं होती? औरत कभी माँ के रूप में है, औरत कभी बेटी के रूप में है, औरत कभी बहन के रूप में है, औरत कभी बीवी के रूप में है, और उसके अलग भी एक दो रूप होते हैं। औरत जिस रूप में है, अल्लाह ने उसके उस रूप को, उसकी इस हैसियत को बुलंद किया, जिस रूप में भी हो, अल्लाह ताला ने और अल्लाह के नबी ने उसके उस रूप को, उसकी इस हैसियत को दर्जे कमाल पर पहुंचाया। दुनिया में बहुत सारे रिश्ते हैं, माँ बाप का और औलाद का रिश्ता है, ये माँ है, ये बाप है, ये बेटा है, ये बेटी है, ये दादा है, ये दादी है, ये पोता है, ये पोती है, ये नाना है, ये नानी है, ये नवासा है, ये नवासी है, ये मामू है, ये खाला है, ये भांजा है, ये भांजी है, ये चचा है, ये फूफी है, ये भतीजा है, ये भतीजी है, ये भाई है, ये भाई है, ये बहन है, ये बहन है, ये भाई है, ये बहन है, ये सारे रिश्ते हैं कि नहीं? ये दामाद है, ये ससुर है, ये सास है, ये दामाद, तो ये सारे रिश्ते हैं, और इनके हुकूक अल्लाह ने मुतय्यन फरमाए। रिश्ते भी अल्लाह ने बनाए हैं और इनके हुकूक भी अल्लाह ने मुतय्यन फरमाए। इतनी बात समझ में आ गई? लेकिन मेरा एक सवाल है, देखें जवाब कौन देता है। इतने सारे रिश्तों में वो कौन सा रिश्ता है जो सबसे पहले वजूद में आया? इतने सारे रिश्तों में वो कौन सा रिश्ता है जो सबसे पहले वजूद में आया? शाबाश, मियाँ बीवी का रिश्ता। क्या इतने सारे रिश्ते मैंने गिनाए, उसके अलावा भी रिश्ते हैं, लेकिन इन तमाम रिश्तों में सबसे पहले जो रिश्ता वजूद में आया है वो किसका रिश्ता है? मियाँ बीवी का रिश्ता है। इसलिए ये रिश्ता इंतहाई मुबारक है, इंतहाई मसरूद है, और कायनात की बका इसी रिश्ते पर मौकूफ है, कायनात की बका इसी रिश्ते पर मौकूफ है। तो सबसे और जितना मुबारक और जितना कीमती रिश्ता है ये, उतना ही ज़्यादा इसके अंदर नज़ाकतें भी हैं। इसलिए कुरान में और अहादीस में अल्लाह तबारक व तआला ने इस रिश्ते के ताल्लुक से बड़े अहकाम दिए हैं,
बहुत सी आयतें हैं, नबी अलैहिस्सलाम के बहुत से इरशादात हैं जो इस रिश्ते की नज़ाकतों को, रिश्ते को कायम करना और फिर रिश्ते को बाकी रखना और फिर रिश्ते को मजबूत करना और फिर इस तरीके से उसको संभालना, इस तरीके से उसको संभालना कि ये रिश्ता दुनिया से मुंतकिल होकर जन्नत में जाए। भाई दुनिया में मियाँ बीवी, जन्नत में मियाँ बीवी रहेंगे नहीं रहेंगे, तो ये उसी वक्त होगा जब आप इसको संभालेंगे और संभाल करके ले जाएंगे तब। दूसरी बात मुझे याद करनी है कि जितने रिश्ते पाए जाते हैं वो सारे के सारे रिश्ते इस रूए ज़मीन पर वजूद में आए हैं। माँ बाप का औलाद का रिश्ता रूए ज़मीन पर वजूद में आया, भाई बहन का रिश्ता रूए ज़मीन पर वजूद में आया, सारे रिश्ते रूए ज़मीन पर वजूद में आए। लेकिन मियाँ बीवी का जो रिश्ता है वो कहाँ वजूद में आया था? बोले बोले भाई, जन्नत में। मियाँ बीवी का जो रिश्ता सबसे पहले वजूद में आया है वो कहाँ वजूद में आया? जन्नत में आया। इससे अंदाज़ा लगाएं कि ये रिश्ता कितना मुबारक और मसरूद है, कितना कीमती है और इसके अंदर कितनी ज़्यादा नज़ाकत है। इसलिए मैं सबसे पहले औरत का मकाम और मर्तबा बयान करूँगा जब वो बीवी के रूप में हो। औरत जब बीवी के रूप में हो और किसी कि जौजा होने की हैसियत उसको हासिल हो तो उसका मकाम और मर्तबा क्या है, ज़रा वो सुने गौर से। आसमान से अल्लाह ताला उसके शौहर को मुखातब कर रहे हैं। जिसकी ये बीवी है उसके शौहर को अल्लाह ताला आसमान से मुखातब कर रहे हैं। आशिरूहुन्न बिल मारूफ, अब्दुल्लाह तुमने मेरी इस बंदी को मेरा नाम लेकर अपनी बीवी बनाया है, उसका ख्याल रखना। खालिद फला तुमने मेरी इस बंदी को मेरा नाम लेकर अपनी बीवी बनाया है, अपने घर की चार दीवारी में उसको महबूस कर दिया है, देखो उसके साथ किसी तरह की बदसलूकी ना होने पाए, उसके साथ किसी तरह की ज्यादती ना होने पाए, उसके साथ अच्छे से अच्छा, बेहतर से बेहतर सलूक करना, जो खाओ वो खिलाओ, जहाँ रहो वहाँ रखो, अपनी हैसियत के मुताबिक अपनी हुशरियत की हदूद में रहकर उसकी हर जायज़ ख्वाहिश और फरमाइश को पूरा करो। जितनी नाज बर्दारी कर सकते हो उतनी नाज बर्दारी उसको करो। वाशरूहुन्न बिल मारूफ, लफ्ज़ मारूफ अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया, लफ्ज़ मारूफ के माना है कि जितनी भलाई और जिस शक्ल की भलाई आप उसके साथ कर सकते हो वो करने से दरेग न करें। कौन सिफारिश कर रहा है? अल्लाह ताला कर रहे हैं। किसके वास्ते से कर रहे हैं? जिब्रील अमीन के वास्ते से कर रहे हैं। ये सिफारिश आप तक कौन पहुंचा रहा है? खातमुन नबीयीन इमामुल अंबिया पहुंचा रहे हैं। ये सिफारिश कहाँ महफूज है? कुरान करीम में महफूज है। बताओ अगर कोई मर्द किसी अपनी बीवी के साथ ज्यादती करता है, उसके हुकूक नहीं अदा करता, गर्दन नपेगी नहीं नपेगी? आज दुनिया में अगर आप कहीं किसी से सिफारिश कर दें और आपकी सिफारिश वो ना माने तो आपके दिल पे क्या गुजरेगी? उससे आपका ताल्लुक रहेगा? ताल्लुक रहेगा उससे? अगर अल्लाह ने अपनी उन बंदियों की सिफारिश की जो आपकी बीवियां हैं और आपने अल्लाह की सिफारिश ना मानी और उसके खिलाफ किया तो कल क्या होगा? मैं अपनी बहनों को तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि वो अपने मकाम और मर्तबे को देखें। कितना ऊंचा मकाम और मर्तबा है कि आपको किसी की बीवी बनाया तो फिर अल्लाह ताला खुद आपकी तरफ से उसके उससे सिफारिश कर रहे हैं। वाशिरूहुन्न बिल मारूफ, ये तो मैंने एक आयत पढ़ी है, इसके अलावा और भी आयत है लेकिन मौका नहीं। नबी अलैहिस्सलाम दुनिया से तशरीफ ले जा रहे हैं, बिल्कुल आखिरी वक्त। अगर कोई आदमी बिल्कुल आखिरी वक्त में कुछ कहना चाहता है, कुछ वसीयत करना चाहता है तो क्या कहेगा और किस बात की वसीयत करेगा? आज रखता है जो चीज उसके नजदीक बहुत ही अहम होगी, हैं?
जो बात जो चीज़ उसके नज़दीक बहुत ही अहम होगी, ज़रूरी होगी, वही तो कहेगा, वही तो बोलेगा, उसी की तो वसीयत करेगा। समझ में आया? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इमामुल अंबिया हैं, खातमुन नबीयीन हैं, और क़यामत तक आने वाले एक एक इंसान के नबी हैं। कितने मसाइल हैं उम्मत के, कितने मसाइल उनके सामने थे, और ख़ुद आपके दुनिया से जाने के बाद कितने फितनों ने सर उठाया, लेकिन जाते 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 जो आखिरी बोल ज़बान पर था, इस्तौसु बिन्निसाए खैरा, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत, इस्तौसु बिन्निसाए खैरा, इस्तौसु बिन्निसाए खैरा, ऐ मर्दों की जमात औरतों के साथ अच्छा सलूक करना, ऐ मर्दों की जमात औरतों के साथ अच्छा सलूक करना, औरतों के साथ अच्छा सलूक करना, अल्लाह के बंदों अल्लाह की बंदियों के साथ अच्छा सलूक करना, बेहतर मामला और बेहतर बर्ताव करना। बताएं अल्लाह के नबी के नज़दीक ये कितना अहम मौजू था कि जाते जाते इसकी वसीयत कर गए और यही कहते कहते दुनिया से चले गए। हम मर्द हजरा इसको लें और अपनी जिम्मेदारी को महसूस करें ख़वातीन के ताल्लुक से, और ख़वातीन नबी के इस इरशाद को सुनें और अपने मकाम मर्तबे को पहचानें कि उनका मकाम मर्तबा इस्लाम में क्या है, अल्लाह के नज़दीक वो कितनी बुलंद हैं, अल्लाह के नज़दीक अल्लाह के नबी के नज़दीक वो कितनी कीमती हैं और कितनी अजीम हैं। कि दुनिया से जा रहे हैं और यही कहते कहते जा रहे हैं, ये कहते कहते जा रहे हैं कि अल्लाह की बंदियों के साथ अच्छे से अच्छा, बेहतर से बेहतर। इंसान के अच्छे, बेहतर, शरीफ, कीमती और काबिल कद्र होने की बहुत सारी अलामतें होती हैं, होती है नहीं होती, लेकिन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने किसी मुसलमान मर्द के शरीफ, बाखलाक, बामुरव्वत, कीमती, बेहतर, बरतर होने का जो मेयार मुकर्रर किया वो अजीब मेयार है। अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, तिरमिदी की रिवायत, मुसनद अहमद की रिवायत, हज़रत अबू हुरैरा रावी हैं, कहते हैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खियारुकुम खियारुकुम लिनिसाइहिम, खियारुकुम खियारुकुम लिनिसाइहिम, तुम में सबसे अच्छा, सबसे ऊंचा, सबसे बेहतर, सबसे आला, सबसे बदतर वो मर्द है जो अपनी औरतों के हक में, अपनी बीवियों के हक में सबसे बेहतर, और तुम में सबसे कमीना, सबसे घटिया, सबसे गया गुजरा मर्द वो है जो अपनी बीवियों को सताए, उनकी हक तलफी करे, उनको टार्चर करे, उनको दबा के रखे और उनके जज्बात से खिलवाड़ करे और उनकी इज्जत नफ्स को मजरूह करे। प्रधान है, रहे, चौधरी है, रहे, मुफ्ती साहब हैं, रहें, काजी साहब हैं, रहें, फतवे देते हैं, रहें, चिल्ले लगाते हैं, रहें, कुछ नहीं, ये कसौटी। किसी मर्द के अच्छा और बेहतर, ऊंचा और बरतर होने की ये कसौटी है कि देखो उसका बर्ताव उसकी बीवी के साथ कैसा, ये थर्मामीटर है। जैसे पसीना हो रहा है, झुंझुनाहट हो रही है, लगता है शुगर है, मशीन निकाला, चेक कर लिया, पता चल गया क्या है, शुगर है, नहीं है, कितनी है। इसी तरीके से किसी के बारे में राय कायम करना हो कि ये आदमी कैसा है, उसकी बीवी से पूछ लो कि तुम्हारे साथ तुम्हारे मियाँ का क्या बर्ताव है, अगर वो कहती है नहीं, वो तो फरिश्ता सिफत इंसान, बगैर बावन पूछे उसको अच्छा कह दो कि अच्छा आदमी है, अच्छा आदमी है। क्यों? ये थर्मामीटर किसने दिया है? इमाम अबू हनीफा ने नहीं दिया, दुनिया के किसी इंसान ने नहीं दिया, अल्लाह के नबी ने दिया कि किसी मर्द को परखना हो कि वो अच्छा और शरीफ, बाखलाक, बामुरव्वत है कि नहीं, देखो उसकी बीवी के साथ उसका क्या बर्ताव है। तो देखें अगर औरत बीवी के रूप में है तो अल्लाह ताला ने उसके मकाम मर्तबे को कितना ऊंचा किया, उठाया कि नहीं उठाया, उठाया कि नहीं उठाया, इतना उठाया, इतना उठाया, इतना उठाया कि मर्दों के सर पर बैठा दिया, मर्दों के सर पर बैठा दिया,
और जिंदगी का लुत्फ इसी में है कि सर पे बैठा के नहीं सीने से लगा के रखो, सर पे बैठा के ना रखो लेकिन सीने से लगा के रखो, फिर जिंदगी का लुत्फ उठाओ। और अगर यही औरत, ये तो मैंने एक हदीस एक वरना हदीस है आयात है इस मौजू पर कि अगर कोई औरत किसी मर्द की बीवी है तो उसके हकूक क्या है, उसका मकाम मर्तबा क्या है। यही औरत अगर माँ के रूप में आ जाती है, यही औरत अगर माँ के रूप में आ जाती है तो कुरान करीम की 20 आयतें हैं, तवस्सैना अल-इंसान बिवालिदैहि इहसाना, हमने इंसान को ताकीदी हुक्म दिया है, वसीयत की है कि अपने माँ बाप के साथ अच्छे से अच्छा बेहतर से बेहतर सुलूक और मामला और बर्ताव करो। यहाँ दोनों को शरीक रखा, माँ को भी रखा बाप को भी रखा और एक आम हुक्म दे दिया कि इनके साथ अच्छा, फिर माँ को अलग कर रहे हैं, माँ को अलग कर रहे हैं, करे देखो माँ बाप के बारे में तो हमने एक अमूमी हुक्म दे दिया लेकिन माँ का मामला बाप के मुकाबले में और ज्यादा नाजुक और अहम है, इसलिए माँ को अलग करके मैं कुछ और कह रहा हूँ तुमसे। حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. ذرا سوچ سوچ, تیری اس ماں نے تجھے 9 اپنے پیٹ میں رکھا, سوچ سوچ کتنی مشقت اس نے اٹھائی ہے تمہارے لیے, اپنے پیٹ میں تمہاری ماں نے تم کو 9 رکھا, تھوڑی سی گیس پھنس جائے تو اوپر نیچے ہو جائے, نہیں سن رہا, थोड़ी सी गैस फंस जाए पेट में तो ऊपर नीचे होने लगते हैं, टेढ़े मेढ़े होने लगते हैं। बताओ 4 का वजन, 3 का वजन, 1 का वजन, 1 का वजन, 9 तक वो पेट में ले करके खाना भी पका रही है, घर की सफाई भी कर रही है, कपड़े धुल रही है और बच्चे पहले से हैं तो उनकी परवरिश भी कर रही है। बताओ कितना अजीम मुजाहिदा कर रही है। حملته امه كرها, आगे सोच, जब तू दुनिया में आया, जब माँ के पेट से दुनिया के पेट में आया तो अपने पेट से दुनिया के पेट में लाने के लिए उसने कितनी मशक्कत उठाई, जान चली जाती है नहीं चली जाती है, विलादत के मसले में औरतों की जान चली जाती है नहीं चली जाती है। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा जलीलुल कद्र सहाबी हैं, तवाफ कर रहे थे बैतुल्लाह का तवाफ कर रहे थे, एक आदमी अपनी माँ को अपनी पीठ पर लाद कर तवाफ करा रहा था। आज तो तरह तरह के वसाइल पैदा हो गए, व्हील चेयर है, स्कूटर आ गई है, और हमने वो ज़माना भी देखा है जब वो खटिया पर बैठा करके 2 कंधे पर रख करके तवाफ कराते थे, लेकिन उस ज़माने में इस तरह की सहूलत नहीं थी, माँ खुद तवाफ करने पर कादिर नहीं थी, वो अपनी पीठ पर लाद करके उसको तवाफ करा रहा था। अपना तवाफ करने में पसीना छूट जाता है, अपना तवाफ करने में पसीना छूट जाता है, चे जाए कि खुद भी कर रहा और पीठ पर माँ को लादे हुए। उस आदमी की नज़र सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर पर पड़ी और कहने लगा कि ऐ सहाबी रसूल, क्या मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया, इतनी मशक्क़त उठा रहा हूँ, क्या मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया? हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने फरमाया, चुप कर, तुझे जनने में अपने पेट से दुनिया के पेट में लाने में उसको जो झटके लगे हैं, एक झटके का भी हक ना अदा कर सका है ना अदा कर सकता। क्या उन्होंने गलत कहा, क्या उन्होंने गलत कहा? नहीं, अल्लाह ताला इसीलिए कह रहा, सोच सोच, ववदअतहु उम्मुहु कुरह, कि तुमको कितनी मशक्क़त से उसको जना, अपनी जान हथेली पर रखकर, अपनी जान हथेली पर रखकर उसने तुमको जना। सोच, तो उसके सामने आंखें निकालता है, उसको झिड़कियां देता है, उसके सामने खींच कर तंग कर खड़ा होता है, उसकी शिकायतें करता है, अपनी बीवी को उस पर तरजीह देता है। आगे चल, वहमलुहु वफिसालुहु 30 शहरा, और फिर 2
उसने तुमको अपना खून चुसाया, खून दूध नहीं पिलाया, खून चुसाया। इसलिए कि माँ दूध पिलाने के जमाने में जो कुछ खाती है उससे खून नहीं बनता, दूध बनता है। तो अल्लाह के अल्लाह तबारक व तआला ने माओं के बाप और माँ को शरीक करके हक बयान किया, फिर माँ को अलग करके उसकी जो कुर्बानियाँ हैं, उसके जो मुजाहिदे हैं, उसके जो मशक्क़तें हैं, उसको अलग से जिक्र किया। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि हम यहाँ बैठे हैं, अगर हमारी माएँ जिंदा हैं तो हम उनकी कदर करें, और हम अपनी बहनों से कहेंगे कि आप वो देखें कि अल्लाह ने इनके मकाम और मर्तबे को कितना ऊंचा किया है जब ये माँ के रूप में है, माँ की हैसियत इनको हासिल है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात, अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात। जन्नत मर्दों की जन्नत, मर्दों की जन्नत, इसने कोई मर्द बगैर माँ का तो है नहीं, मर्दों की जन्नत उनकी माओ के कदमों तले है, उनकी माओ के कदमों तले है। चाहें तो उनकी कदर करके जन्नत हासिल कर लें, और चाहें तो उनकी नाकदरी करके जन्नत को ज़ाय कर दें, जहन्नम के मुस्तहिक बन जाएं। एक हदीस और सुन लें, एक सहाबी आए, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं और बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। वो कहते हैं कि एक शख्स नबी अलैहिस्सलाम के पास आया और कहता है, मन हक़ुन नास बिहुस्नि सहाबती, मैं ज़्यादा वक्त किसको दूँ, मैं ज़्यादा वक्त किसको दूँ, मेरे दोस्त अहबाब भी हैं, मेरे बीवी बच्चे भी हैं, मेरा बाप भी है, मेरी माँ भी है, तो हुस्न सुलूक की ज़्यादा हकदार कौन है, ज़्यादा नाज बरदारी में किसकी करूँ, ज़्यादा नाज किसके उठाऊँ। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उम्मुक, तुम्हारी नाज बरदारी की ज़्यादा हकदार तुम्हारी माँ है, तुम उसके जितने नाज उठा सकते उठाओ। उन्होंने कहा, फिर फरमाया, उम्मुक, तुम्हारी माँ, उनका फिर का उम्मुक, तुम्हारी माँ, काफिर का वो, यानी माँ का दर्जा बाप के मुकाबले में तीन गुना बढ़ा हुआ, तीन गुना बढ़ा हुआ। क्यों तीन गुना बढ़ा हुआ बताएं? कि औलाद के ताल्लुक से जो कुर्बानियाँ माँ बाप देते हैं, तीन मरहला ऐसा है जहाँ माँ अकेली है, तीन मरहला ऐसा है जहाँ माँ अकेली है, इसलिए माँ का दर्जा बाप से तीन गुना ज़्यादा है। बच्चा पेट में है, माँ अकेली है, बाप का उसमें क्या किरदार है? बच्चा जन रही है, माँ अकेली है, बाप का उसमें क्या किरदार है? माँ दो साल दूध पिला रही है, माँ इस कुर्बानी में, इस मुजाहिदे में अकेली है, बाप का क्या किरदार है? हाँ, आगे जो परवरिश का मरहला आता है, तालीम तरबियत का मरहला आता है, उसमें माँ बाप दोनों शरीक होते हैं। तो माँ तीन मरहलों में अकेली होती है, बाप उसके साथ नहीं होता, इसलिए माँ का दर्जा बाप के मुकाबले में तीन गुना जाता है। ये चंद बातें मैंने सिर्फ इसलिए सुनाई कि अगर औरत को माँ की हैसियत हासिल है और वो माँ के रूप में है, तो ज़रा देखे अल्लाह ने और अल्लाह के नबी ने उसके मकाम मर्तबे को कितना उठाया, कितना उठाया, कितना उठाया, कि जन्नत ला के उसके कदमों में रहती। औरत कभी बेटी और बहन के रूप में होती, होती नहीं होती? अगर औरत बेटी और बहन के रूप में है तो अपना मकाम देखे शरीयत ने कितना ऊंचा किया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं, मुसनद अहमद की रिवायत है, फरमाया, ला यकूनु लि अहदिन सलासु बनातिन अव सलासु अखवातिन अव बिन्तानि अव उख्तानि फयत्तकिल्लाह फीहिन्न व युहसिनु इलैहिन्न इल्ला दखलल जन्नत इल्ला दखलल जन्नत इल्ला दखलल जन्नत। अगर अल्लाह ताला ने किसी को तीन बेटियां दी या दो बेटियां दी, अगर अल्लाह ताला ने किसी को तीन बहनें दी या दो बहनें दी, अब तीन बहनें दी या दो बहनें दी क्या मतलब? किसी को तीन बेटियां दी या दो बेटियां दी और उसने उन बच्चियों को अल्लाह की अता समझा, अल्लाह की नवाजिश समझा,
और उनको अपने सीने से लगाया। जमाने जाहिलियत का जो रिवाज था कि बच्चियों की पैदाइश पर चेहरा उतर जाता था, चेहरा उतर जाता था, नहीं, तुम मुसलमान हो, अल्लाह के बंदे हो, नबी के उम्मती हो, कुरान और हदीफ पर ईमान रखने वाले हो, जब तुम्हें खबर दी जाए कि तुम्हारे यहाँ बेटी पैदा हुई है, तुम्हारे यहाँ बहन पैदा हुई है, तो तुम्हारा चेहरा खिल जाना चाहिए, तुम्हारी बाँछें खिल जानी चाहिए। और जैसे बच्चों की पैदाइश पर तुम मिठाइयाँ तकसीम करते हो, खुशियाँ मनाते हो, दावतें देते हो, वाह और अकीदे करते हो, इसी तरीके से बच्ची की पैदाइश पर भी, बहन की पैदाइश पर भी खुशी मनाओ। फरमाया फयत्तकिल्लाह फीहिन्न, दो बेटियाँ दी या तीन बेटियाँ दी, बच्चों की तरह से बच्चियों की पैदाइश पर उसने खुशी मनाया और उनको सीने से लगाया। बच्चों और बच्चियों में कोई तफरीक नहीं की, जैसे बच्चों को खिलाता पिलाता पहनाता उड़ाता है, उनकी तालीम तरबियत की फिक्र करता है, इसी तरीके से बच्चियों को भी अपनी हैसियत के मुताबिक खिलाता पिलाता पहनाता उड़ाता है, उसकी तालीम तरबियत की फिक्र करता है, उनकी नाज़बरदारी करता है, अपनी इस्तेआत के मुताबिक उनकी ख्वाहिशों और फरमाइशों को पूरी करता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इस अमल की बरकत से ये बाप जन्नत में जाएगा। अपने जैसे नमाज पढ़ के आदमी जन्नत में जाता है, रोज़ा रख के जन्नत में जाता है, इसी तरीके से अपनी बच्चियों के साथ उसने सलूक करने की बरकत से भी ये बाप जन्नत में जाएगा। उसके जन्नत में जाने का सबब और जरिया कौन बन रहा है? उसकी ये बेटियां बन रही हैं। बेटियां ज़रा सोचें कि उनके मकाम को, जब वो किसी की बेटी हैं तो अल्लाह ने कितना उठाया, कितना ऊंचा किया है कि उनके साथ उसने सलूक को, उसने सलूक करने वालों के लिए जन्नत का फैसला फरमाया। इसी तरीके से कभी कभी ऐसा होता है कि बाप का इंतकाल हो गया, बहनें छोटी हैं, बच्चियां छोटी हैं, अब वो आ गई किसकी परवरिश में? भाइयों की परवरिश में। या बाप जिंदा तो है लेकिन बेचारा बूढ़ा हो गया, अब कमाने धमाने के लायक नहीं है, अब वो बच्चियां किसके रहमो करम पर हैं? अपने भाइयों के रहमो करम पर हैं। तो भाई भी अपनी उन बहनों की कदर करते हैं, अपने सीने से लगाया, जैसे अपनी बच्चियों के साथ वो अच्छा और सलूक को बेहतर मामला करते हैं, इसी तरीके से अपनी बहनों के साथ उन्होंने किया, तो ये बहनें उसके लिए जन्नत में जाने का सामान बनेंगे। एक हदीस और सुन लें, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन अनफका आला उख्तैन आला बिन्तैन औ उख्तैन यहतसिबु नफकत अलैहिमा हत्ता युग्नियहुमुल्लाह मिन फज़लिही कानता सितरन लहू मिनन नार। जिस शख्स को अल्लाह ने दो बेटियां दी या दो बहनें दी और उसने अल्लाह का हुक्म समझकर, कारे सवाब का समझकर उन पर खर्च किया, उनको पहनाया, ओढ़ाया, खिलाया, पिलाया, पढ़ाया, लिखाया, फरमाया कि अगर ये किसी बदअमली की वजह से जहन्नम के मुस्तहिक होंगे तो ये बच्चियां आएंगी, ये बहनें आएंगी और अल्लाह ताला से सिफारिश करेंगी कि आपने अपने नबी की ज़ुबानी हमारे इस भाई से, हमारे इस बाप से वादा किया था और इन्होंने उसके मुताबिक हमारी परवरिश की, तरबियत की, लिहाजा आज हम सिफारिश करते हैं कि आप अपना फ़ैसला बदलिए और इनको जहन्नम में भेजने के बजाय जन्नत में भेजिए, अल्लाह ताला इनकी सिफारिश पर अपना फ़ैसला बदल देंगे। ये मैंने सुनाया क्या बताने के लिए कि जब औरत बेटी के रूप में होती है, जब औरत बहन के रूप में होती है तो उसका मकाम मर्तबा कितना बुलंद है। एक हदीस और, कभी ऐसा होता है औरत बेवा है, होता है ना हमारे माशरे में बेवा बहुत मुतल्लका है, उसकी देख रेख करने वाला कोई नहीं। मिसाल के तौर पर किसी की बहन, किसी की बेटी बेवा हो गई, बेवा होकर के अपने घर वापस आ गई, बाप मौजूद है, अब बाप के ऊपर एक बोझ हुआ कि नहीं हुआ, हुआ कि नहीं हुआ। भाई है, बहन वापस आ गई, मुतल्लका होकर वापस आ गई, बेवा होकर वापस आ गई, एक बोझ आया कि नहीं आया, आया कि नहीं आया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते इसको बोझ न समझो, इसको बोझ न समझो,
इसको बोझना, ये शादी नहीं हुई किसी वजह से, घर में बैठी हुई, फरमाए इसको बोझना समझो, बल्कि इसकी खिदमत को, इसकी हाजात और ज़रूरियात को पूरा करने को अपनी सआदत समझो, और जन्नत के, जन्नत में ले जाने वाले आमाल में से एक अमल समझो, एक अमल समझो। फरमाया, इब्न हिब्बान की रिवायत है, अब्दुल रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला रावी हैं, वो कहते हैं, अस्साई अलल अरमलति वल मिस्कीन कल मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, अपनी मुतल्लका या अपनी बेवा, बेटी या बहन या गैर शादीशुदा घर में बैठी हुई, फरमाया उसकी खिदमत करना, उसकी देखभाल करना, उसकी हाजात और ज़रूरियात को पूरा करना, इतनी सवाब का काम है, इतनी सवाब का काम है, इतने सवाब का काम है, जितना सवाब मुजाहिद फी सबीलिल्लाह को मिलता है, अल्लाह ताला उतना सवाब तुमको इस अमल पर देंगे। क्या जिहाद फी सबीलिल्लाह कोई वो लड्डू है क्या? रसूलुल्लाह गुलाब जामुन है वो उतार लिया? जिहाद फी सबीलिल्लाह जहाँ इंसान अपनी जान को अपनी हथेली पर लेकर दुश्मन के मुकाबले में जाता है, जहाँ बम बरस रहे हैं, मिसाइल चल रही है, बमबारी हो रही है, गोलियाँ चल रही हैं, वहाँ जाना और जिहाद करना, अल्लाह के हुक्म को पूरा करना कितना मुश्किल काम है। लेकिन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स उसके घर में, उसके ख़ानदान में, उसके महल्ले में, उसके इलाके में इस तरह की कोई खातून है, ये उसका भाई है, ये उसका बाप है, ये उसका चचाजाद भाई है, ये उसका खालाजाद भाई है, ये उसका मामूजाद भाई है, ख़ानदानी है, महल्ले का पड़ोस का है, उसकी देखभाल करता है, फरमाया अल्लाह ताला राह खुदा में जिहाद करने वालों को जो इनाम व इकराम अता फरमाते हैं, वही इनाम व इकराम अल्लाह ताला इस खुशबख्त और खुशनसीब को देंगे जो अल्लाह की इस बंदी की देखभाल कर रहा है। आगे बढ़ के फरमाया, फरमाया कल कायम ला यफ्तुर, एक शख्स है पूरी पूरी रात तहज्जुद पढ़ता है, पूरी पूरी रात तहज्जुद पढ़ता है, ना थकता है ना कभी नागा करता है, जिंदगी भर का मामूल पूरी पूरी रात। बताएं कितना खुश नसीब आदमी, यहाँ इतने लोग बैठे हैं, कितने लोग तहज्जुद पढ़ते हैं, और पढ़ते हैं तो कह रहे क्या पढ़ते हैं और कितनी देर पढ़ते हैं, पूरी रात तहज्जुद पढ़ रहा, पूरी जिंदगी का मामूल है, कितना मुबारक आदमी। फरमाया इस अमल पर उसको जितना मिलेगा, इस बेवा मुतल्लका गैर शादीशुदा खातून की देखभाल करने वाले को अल्लाह ताला वो अता फरमाएंगे। वक़्फ़ाइमि ला युफ्तिर, या इसी तरीके से जो आदमी पूरी ज़िंदगी रोज़ा रख रहा है, कभी इफ्तार नहीं करता, ये नहीं कि आज जुमा चलो आज नहीं रहेंगे, आज जुमरात है, आज फला जगह दावत है, नहीं, पूरी ज़िंदगी के मामूल है रोज़ा रखना। बताएं कितना बड़ा आमिल है ये, कितना बड़ा रोज़ेदार है, कितना सवाब मिलेगा? फरमाया जो सवाब इसको मिलेगा वही सवाब इस खुशबख्त मिलेगा जो इस तरह की ख़वातीन का ख्याल रखता है। बात बहुत लंबी हो गई, लेकिन ऐसा लगता है कि आप लोगों की तवज्जो, आप लोगों की मोहब्बत, हुस्न इस्तेमा की बरकत से हाँ रहा। लेकिन मैं अपनी गुफ्तगू इसी पर ख़त्म करता हूँ। सिर्फ बताऊँगा कि आज की गुफ्तगू का मौजू था इस्लाम में औरत का मकाम मरतबा। आपने भी सुन लिया कि औरत का मकाम मरतबा इस्लाम में कितना ऊंचा और बुलंद है। हमारी बहनों और हमारी बच्चियों ने भी सुन लिया कि आप कितनी कीमती हैं, इस कुर्रे अर्ज़ पर आपका वजूद अल्लाह तबारक व तआला का कितना अजीम एहसान है, आप अल्लाह तआला का कितना कीमती तोहफा है मर्दों के लिए। और मैंने शुरू में कहा था, जो चीज़ जितनी नाजुक होती है, जो चीज़ जितनी कीमती होती है, जो चीज़ जितनी अजीज़ और प्यारी होती है, तो उसकी हिफाजत भी उतनी की जाती है। ख़वातीन के पास दो चीज़ें बड़ी कीमती हैं, दो चीज़ें बड़ी कीमती हैं, कौन कौन बताएं? ख़वातीन के पास दो चीज़ें बड़ी कीमती हैं, बड़ी कीमती हैं, उतनी कीमती चीज़ दुनिया में कोई है ही नहीं। अगर किसी को मालूम है तो वो बताए, और ख़वातीन ख़ुद अपने को बता लें कि वो क्या है।
सबसे कीमती चीज ये इस्लाम है। क्या है? कुरान है, हदीस है, जिसने इनको इतना ऊंचा मकाम अता किया है। क्या? अल्लाह, अल्लाह से ताल्लुक, अल्लाह के नबी से ताल्लुक, कुरान और हदीस के मुताबिक जिंदगी गुजारना, ये उनकी सबसे कीमती दौलत है। क्यों? इसलिए कि इन्हीं ने इनको इतना ऊंचा मकाम अता फरमाया, इतना ऊंचा मकाम अता फरमाया है। तो जब अल्लाह ताला ने इतना ऊंचा मकाम अता फरमाया है, तो इसका शुक्र ये है कि ये अल्लाह से चिमटी रहे, अल्लाह के नबी से चिमटी रहे, किताब सुन्नत से चिमटी रहे, इस्लाम और ईमान को अपने गले से हमेशा जिंदगी के हर मोड़ और हर कदम पर लगाए रहे। इसलिए कि जो मकाम उनको मिला है वो इन्हीं लोगों ने दिया है। दुनिया के किसी और ने वो मकाम औरत को न दिया है, न कभी दे सकता है। इसलिए वो अल्लाह की बनकर रहे, अल्लाह के नबी की बनकर रहे, किताब और सुन्नत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें और दीन और ईमान को अपने सीने से लगा कर कभी अपने दीन और ईमान का सौदा न करो, कभी अपने दीन और ईमान का सौदा न करो, कभी दुनिया की किसी चीज़ के लिए अपने दीनों ईमान का सौदा न करें। अपने अल्लाह से अपना रिश्ता न तोड़ें, अपने नबी से अपना रिश्ता न तोड़ें। ये सबसे कीमती दौलत है। दूसरी कीमती दौलत क्या है? उनकी इज्जत व नामूस है। क्या? उनकी इज्जत व नामूस है। औरत का सबसे बड़ा सरमाया उसकी इज्जत व नामूस है। ये मैं नहीं कह रहा, अल्लाह कह रहा है। इन्नल लदीना यरमून अल मुहसनात अल गाफिलात अल मुमिनात। मुहसनात के माने पाक दामन, शरीफा, आफीफा, पाक दामन। सबसे पहले औरत की जो सिफत अल्लाह ने बयान की है, उसकी इफ्फत और पाक दामनी को बयान किया है। और औरत आफीफा, शरीफा और पाक दामन रह कर सकती है जब वो घर की चार दीवारी के बाहर क्या है उससे अपने आप को बेखबर रखे, उससे अपने आप को बेखबर रखे कि घर की चार दीवारी के बाहर क्या है, उससे हमें मतलब नहीं। ये कहाँ कहाँ? अलगाफिलात। इन्नल्लज़ीन यरमून अल-मुहसनात अल-गाफिलात। गाफिलात का माना मुफस्सिरीन ने बयान किया कि औरत घर की चार दीवारी के बाहर की चीज़ों से अपने आप को गाफिल और बेखबर रखे, तभी उसकी इज्जत व नामूस महफूज रह सकती है, वो आफीफा और शरीफा और पाक दामन रह सकती है। ये औरत का इतना कीमती सरमाया, इतना कीमती सरमाया है कि अल्लाह ताला ने ईमान की सिफत को बाद में बयान किया है और शराफत, इफ्फत और पाक दामनी को पहले बयान। इसलिए वो अपनी इज्जत व नामूस, अपनी इफ्फत और पाक दामनी को मजबूती से थामे रखे, कभी उस पर धब्बा ना आने दें, दाग ना लगने दें। घर में रहें, बिना ज़रूरत घर से बाहर ना निकलें। तालीम व तालुम की ज़रूरत से निकल रही है, अपने दीन ईमान की हिफाजत करें, अपनी इज्जत व नामूस की हिफाजत करें। इलाज मुआलजे की गरज से घर से बाहर निकल रही हैं, आदाब की रियायत के साथ निकलें और दो चीज़ को अपने सामने रखें कि हमारे पास सबसे कीमती सरमाया हमारा दीन और ईमान है, अल्लाह से ताल्लुक, अल्लाह के नबी से ताल्लुक, हमारा अकीदा, हमारी शरीयत, ये हमारा कीमती सरमाया है। हमारी इफ्फत और पाक दामनी और हमारी शराफत, ये हमारा सबसे कीमती सरमाया है। एक मजबूरी की वजह से हम अस्पताल जा रहे हैं, लेकिन इन दोनों पर हम धब्बा नहीं आने। किसी ज़रूरत से आप कहीं और जा रहे हैं, घर की चार दीवारी से बाहर निकलें, इन दो चीज़ों की हिफाजत करें, अपने अकीदे की, अपनी शरीयत की, अपने दीन और ईमान की, ताल्लुक़ मा अल्लाह और ताल्लुक़ मा रसूल की, और अपने ख़ानदान और पूरी उम्मत की इज्जत की हिफाजत करें। अगर कोई मुसलमान औरत, उससे कोई गलती हो जाए तो हिंदू किस नज़र से देखता है? मुस्लिम है, इसी नज़र से देखता है। पूरी उम्मत को बदनाम कर दिया इसने, पूरी उम्मत को बदनाम कर दिया। कहते ना कि एक मछली तालाब को गंदा कर दे, और ख़ास तौर पर इस पुरफितन और पुराशोर दौर में
जब आपके खिलाफ मुस्तकिल तहरीक चल रही है दुश्मनान दीन की तरफ से, लव जिहाद का इल्जाम हमारे ऊपर है, लेकिन लव जिहाद के फलसफे पर अमल इन बदबख्तों का, गलत कह रहा हूँ, लव जिहाद का इल्ज़ाम मुसलमानों पर है लेकिन अमली तौर पर लव जिहाद कौन कर रहा है? बाकायदा तहरीक चल रही है, तंजीमें बनी हुई हैं, इलाके इलाके में इस पर मेहनत और कोशिश हो रही है कि मुस्लिम तालिबात को, मुस्लिम ख़वातीन को किसी तरीके से दाम फ्रेम में लाया जाए, उनकी इज्जत व नामूस से खिलवाड़ किया जाए और उनके दीनी ईमान को उनसे छीन लिया जाए और फिर उनको मार कर कहीं फेंक दिया जाए या ऐसे दोराहे पर लाके खड़ा कर दिया जाए कि न वो इधर की हों न वो उधर की हों। आज इस तरह के वाकयात आए दिन, मैं नहीं कहता, हर लम्हे पेश आ रहे हैं, पूरे हिंदुस्तान पर आप नजर रखें तो ऐसे माहौल में हमारी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। भाई है तो भाई की जिम्मेदारी बढ़ गई, बाप है तो बाप की जिम्मेदारी बढ़ गई, शौहर है तो शौहर की जिम्मेदारी बढ़ गई और बेटा है तो बेटे की जिम्मेदारी बढ़ गई। एक औरत के ताल्लुक से ये चारों जिम्मेदार, और माँ है तो माँ की जिम्मेदारी बढ़ गई। इसलिए सब लोग इसका ख्याल करें। शरीयत ने पढ़ने पढ़ाने से नहीं मना किया, शरीयत ने पढ़ने पढ़ाने से नहीं मना किया, लेकिन उसके उसूल मुकर्रर किए, उसके आदाब बताए हैं, उन उसूल की रियायत करते हुए, उन आदाब का ख्याल रखते हुए अगर हम पढ़ने के लिए आएंगे, पढ़ाने के लिए आएंगे तो उसमें खैर होगा, बरकत होगी। वो पढ़ना पढ़ाना दुनियावी एतबार से भी हमारे लिए नाफे और मुफीद होगा और उखरवी एतबार से भी हमारे लिए नाफे और मुफीद होगा। और अगर खुदा न खास्ता, खुदा न खास्ता पढ़ने पढ़ाने के जो उसूल शरीयत ने मुकर्रर किए हमने उसको बालाए ताक रखा और आदाब की रियायत के बगैर जैसे चाहा घर से चले आए और चले गए पढ़ाने के लिए आए या पढ़ने के लिए आए, तो फिर ये इल्म और ये पढ़ना पढ़ाना दुनिया में भी हमारे लिए जिल्लत और रुसवाई का सामान बनेगा और आखिरत में भी तबाही और नाकामी और नामुरादी हमारा मुकद्दर बनेगा। एक आखिरी बात, इस वक्त का सबसे बड़ा शैतान इबलीस नहीं है जी, इबलीस नहीं है। कहीं आपने नहीं देखा होगा कि इबलीस आया हो और उसने कोई गुनाह करने के लिए आपको उठाया हो, गाड़ी पर सवार किया हो और ले जाकर के उस गुनाह में आपको मुब्तला कर दिया, कहीं देखा? लेकिन इस दौर का सबसे बड़ा इबलीस ये है, इस दौर का सबसे बड़ा इबलीस, सबसे बड़ा खन्नास, दुनिया में जितना फितना और फसाद है जिस लाइन का आप चाहें इसके जरिए से। पहले लोग फिल्म देखते थे है? तो फिल्म देखने के लिए 100 मरतबा सोचना पड़ता था, फिल्म देखने के लिए 100 मरतबा सोचना पड़ता था, क्या टिकट का पैसा होना चाहिए और 1 घंटा जाना, 1 घंटा आना, 3 घंटा वहाँ, 5 घंटे का टाइम होना चाहिए, है कि नहीं? हजारों पापड़ बेलने के बाद फिर कोई आदमी एक फिल्म देखता था, एक गुनाह करता था। लेकिन आज दुनिया जहान की सारी बदमाशियाँ इस मोबाइल में, इसलिए अपने आप को इससे दूर रखें, अपने आप को इससे दूर रखें। और इससे दूर रखना और इसके शुरू से अपने आप को बचाना सबसे पहले किसकी जिम्मेदारी बताओ? इस खन्नास से अपने आप को बचाना, इसमें जो शर व फसाद उससे अपने आप को दूर रखना सबसे पहली जिम्मेदारी किसकी है बताएं? सबसे पहली जिम्मेदारी किसकी है? बोलो भाई, घर के बड़े की, घर का जो बड़ा है, घर का जो जिम्मेदार है, शौहर है तो शौहर की जिम्मेदारी, भाई है तो भाई की जिम्मेदारी, बाप है तो बाप की जिम्मेदारी। इसलिए कि अगर बाप खुद इसमें मौजूद बदमाशियों से नहीं बच रहा है तो अपने बच्चों को मना कर सकता है या उसके बच्चे बच सकते हैं? नहीं बच सकते। अगर शौहर खुद नहीं बच रहा है तो बीवी को टोक सकता है, रोक सकता है?
घर का बड़ा नहीं बच रहा है तो छोटों को मना कर सकता है? नहीं कर सकता। इसलिए इस पर कंट्रोल करें, इस पर कंट्रोल करें। ये मेरी आखिरी बात थी कि ये सबसे बड़ा फितना है, और आज जितने फितने वजूद में आ रहे हैं, चाहे वो इर्तेदाद की शक्ल में हो, चाहे वो शहवाद की शक्ल में हो, चाहे लूट मार चोरी डकैती की शक्ल में हो, चाहे कत्ल गारतगरी और खूरेदी की शक्ल में हो, सब इसकी जगह। यहाँ से लोग सीखते हैं। है फोटो? नहीं भाई, फोटो मत लीजिए। नहीं, फोटो एकदम नहीं। अगर किसी ने लिया है तो मैं अल्लाह का वास्ता दे के कहता हूँ कि उसको डिलीट कर दे। मैं तस्वीर न बनाता हूँ न बनवाता हूँ, और इसको अच्छा नहीं समझता। और मैं अपनी बहनों से कहूँगा कि मोबाइल से अपना रिश्ता ख़त्म करो, मोबाइल से अपना रिश्ता ख़त्म करो। आज मोबाइल ने घर घर को तबाह कर दिया। मोबाइल की नुहूसत से न घर की सलीके से सफाई हो पाती है, मोबाइल की नुहूसत से न घर के जो काम काज हैं, ख़वातीन की जो जिम्मेदारियाँ हैं, न वक्त पर चाय बनती है। सही कह रहा हूँ, मोबाइल की नुहूसत से न घर पे वक्त पे चाय बनती है, न सलीके से नाश्ता बनता है, न घर का जो नज़्म व नस्क होना चाहिए, और न लजीज खाना मिलता है घर में। क्या देख रही हैं? चम्मच हिला रही और फिर वहाँ से चढ़ा दिया और बंद कर दिया और चली आई कमरे में, देख रही हैं। उसके बाद फिर याद आया, कितनी मरतबा ऐसा होता है कि मोबाइल की मसरूफियत की वजह से कीमती कीमती चीज़ें ज़ाय हो जाती हैं। बकरे का गोश्त लाया 1 किलो 700 रुपये, 600 रुपये का चढ़ा दिया, और मोबाइल की मसरूफियत ने उस गोश्त को कुछ का कुछ बना दिया। मोबाइल की मसरूफियत ने माँ को बच्चों से दूर कर दिया, बच्चों को माँ बाप से दूर कर दिया, माँ बाप को बच्चों से दूर कर दिया, भाई को भाई से दूर कर दिया, शोहर को। एक बिस्तर पर हैं, एक छत के नीचे हैं। मर्द की अपनी जिंदगी है, औरत की अपनी जिंदगी। वो अपने मोबाइल में मस्त है, अपने मोबाइल में मस्त है। मेहमान आया 6 महीने के बाद मिलने के लिए, हाँ, सोफे पर ये भी बैठा, वो भी बैठा, वो भी बैठा, वो भी बैठा। उसकी अपनी जिंदगी, उसकी अपनी जिंदगी, उसकी अपनी जिंदगी, उसकी अपनी जिंदगी। 1 घंटा बैठे रहे, उठ के चले गए। होता है कि नहीं होता? इसने सत्यानाश कर दिया पूरे माशरे का। इसलिए इस पर कंट्रोल करें। और कैसे कंट्रोल करें? हिकमत के साथ, हिकमत के साथ, महब्बत के साथ, प्यार के साथ, इसके नुकसानात को बता करके, घर में इस मौजू पर गुफ्तगू करके, और सबसे पहले खुद को अमली मैदान में रखें। सबसे पहले खुद को अमली में। मेरे मोबाइल का ये हाल है कि कोई मुझसे कहे कि तुम अपना मोबाइल मुझे दे दो, मैं ऐसे निकालूंगा, ऐसे उठा के फेंक दूंगा, ले जाओ चेक कर लो इसमें क्या है। हर एक का मोबाइल ऐसा होना चाहिए। मोबाइल हो आपके पास, ये रखो मोबाइल, वक्त की ज़रूरत। मैंने इसी मोबाइल से 1000 सफ़े की किताब लिखी है, इसी मोबाइल से 1000 सफ़े की किताब लिखी है, और किताब छपने वाली इसी मोबाइल से। तो नफ़ा बख्श भी है, लेकिन इसके नुकसानात इसके नफ़ा से ज़्यादा हैं। मर्द हो या औरत, बच्चे हो या बच्चियाँ, सबसे कह दो अपना मोबाइल ऐसा रखो कि वक्त आ जाए तो उठा के दे दो, चेक कर लो। मिसाल के तौर पर हम बात हैं, मुफ्ती साहब हैं, दाढ़ी भी है, टोपी भी है, चोगा भी पहने हुए हैं। अगर हमने इस मोबाइल को गलत इस्तेमाल किया, इसमें फहश और गंदी चीज़ें रखी, मौत बता के नहीं आती। हमारी बीवी हमारी मौतकिद, हमारे बच्चे हमारे मौतकिद, हमारे तलामिदा और शागिर्द हमारे मौतकिद, हमारे छोटे हमको हमसे अकीदत। हम मर गए। ये मोबाइल हमारी बीवी के हाथ लगा, ये मोबाइल हमारे बच्चों के हाथ लगा। अब ज़ाहिर खोलेंगे ना, देखेंगे ना। मैं तो अपने शौहर को जिब्रील समझती थी, वो तो इबलीस निकला। ये देखो,
बच्चों ने खोला, हमारा अब्बा भाई ने खोला, हमारा भाई। हम तो जिंदगी भर उसको ये समझते रहे, वो क्या था, खतरा है कि नहीं है, खतरा है कि नहीं है। बेटी का इंतकाल हो गया, मोबाइल बाप के हाथ में आएगा नहीं आएगा, शोहर वाली शोहर के हाथ में जाएगा नहीं जाएगा, भाई भाई के हाथ में आएगा, बाप है, क्या क्या तसव्वुर होगा जिंदगी भर क्या समझते रहे, उसके मरने के बाद उसके बारे में हमारा क्या ख्याल। सोचो, गौर करो, मोबाइल रखो, मोबाइल रखना मना नहीं, लेकिन मोबाइल को पाक रखो, पाक साफ रखो, साफ रखो। कई जगह मैंने मोबाइल के मौजू पर बयान किया, कभी कभी ऐसा होता है कि आदमी बयान करता है, सामने वाले समझते मौलाना तो खुद ही इस्तेमाल करते हैं, मौलाना के पास खुद ही बड़ा मोबाइल, पता नहीं उसमें क्या क्या होगा, तो मैं इसे ही उठा के भेज दे देता हूँ, जिसको चेक करना चेक कर ले, जिसको चेक। आज तक मैंने इस मोबाइल पर फेसबुक खोला ही नहीं, इंस्टाग्राम कुछ भी नहीं, इस तरह की जितनी खुराफात, इसलिए कि सारी खुराफात किस पर आती है, यूट्यूब पर आती है, फेसबुक पर आती है, और जो दूसरे चैनल में, इसमें कुछ भी नहीं, इसमें बस फ़ोन आया, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, और मुझे कुछ लिखना वो लिख लिया, किताब पढ़ना वो किताब निकाली देख लिया, इस तरह का मामला। और हर आदमी, मर्द हो या औरत, बड़ा हो या छोटा, अगर मोबाइल, पहले तो बच्चियों को जो गैर शादीशुदा हैं उनको मोबाइल की ज़रूरत ही नहीं, क्या ज़रूरत मोबाइल, उनको मोबाइल की ज़रूरत ही नहीं। हाँ अगर ज़रूरत है तो हर आदमी इस इस्तेहज़ार के साथ रहे कि मैं कभी भी मर सकता हूँ, मैं कभी भी मर सकती हूँ, अगर मेरे मोबाइल में कोई बदमाशी हुई, कोई गैर शरई चीज़ रही, कोई फितना और फसाद रहा, कोई शरारत रही, तो मेरे मरने के बाद लोगों का मेरे बारे में क्या ख्याल होगा, मैं उनकी नज़र में कैसा रहूँगा और कैसी रहूँगी। माँ है, माँ है, मर गई, अब उसकी बेटियों ने उसका मोबाइल देखा, उसके बेटों ने उसका मोबाइल देखा, बताएं अगर उसमें कुछ अच्छी चीज़ नहीं है तो माँ के बारे में क्या तसव्वुर होगा, होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा। बहुत ज़्यादा एहतियात की, बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत, बहुत ज़्यादा एहतियात। आम आदमी को इस मोबाइल की ज़रूरत ही नहीं, आम आदमी को, हाँ अगर ऑफिस में काम करने वाला है, पढ़ने वाला, पढ़ाने वाला है, तो फिर उसको इसकी ज़रूरत है। आम आदमी को नॉर्मल मोबाइल रखना चाहिए जिससे रब्ता हो सके, वरना आदमी क्या थे? मैं ज़रा चाहता हूँ कि पीर ज़ुल्फ़िकार नक्शबंदी साहब का बयान सुनूँ, मौलाना तारिक जमील साहब का बयान सुनूँ, मौलाना अहमद शमीम साहब ख़तीब असर हैं, ज़रा मैं उनकी तकरीर सुनूँ, आता है कभी कभी ख्याल होता है, ज़रा मैं जुनैद जमशेद की नात सुनूँ, ख्याल आता है, खोला कहाँ जाओ, कहाँ से मिलेगा तुमको, यूट्यूब पर मिलेगा, फेसबुक पर मिलेगा, आदमी वहाँ नहीं पहुँच पाता, न जाने कहाँ कहाँ चला जाता है। मोबाइल को उठाया था नेक नीयती से, नेक इरादे से, लेकिन शैतान ने उसको कहाँ से कहाँ, होता नहीं होता, होता नहीं होता, आपकी मंजिल बाग में नजर आएगी, लेकिन शैतानों के एजेंट उससे पहले आपको न जाने क्या क्या पेश कर देंगे। इंसान ही तो इंसान, अच्छा देखें इसमें क्या है, इसमें देखें क्या है, अब उसको देखना है, आगे दूसरी चीज़, उसी में घंटों चले जाते हैं और आप अपनी मंजिल पर पहुंच भी नहीं पाते, होता है नहीं होता। उठाया था नेक नीयती से, खोला था नेक इरादे से, लेकिन हुआ क्या, हुआ क्या, किया क्या, पूरी पूरी रात इसी में चली जाती। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। और बताया कि हमारा मुआशरा बिल्कुल जहन्नम बना हुआ, घर घर जहन्नम बना हुआ, और जब तक हम इस्लाह की फिक्र नहीं करेंगे, इस तरह तकरीरें करने से इस्लाह नहीं होती, नहीं, हिम्मत करने से, हिम्मत करने से और मर्दानगी का सबूत देने से। मर्द किसे कहते, नहीं देखना है, मर्द किसे कहते हैं, देखा ये गलत काम, नहीं करना है,
अल्लाह से आयत ग्रंट नहीं करना। शैतान एक तबक, नफ्स एक तचक। इस तरह से जब आप आजम और इरादा करेंगे, इस तरह से हिम्मत का मुजाहरा करेंगे और अपने आप को लगाम देंगे, फिर मुआशरा बदलेगा। आजकल सूरत हाल ये है कि जब कोई बात आती है खैर की तो अपने ऊपर नहीं जाती कि ये खैर हमारे अंदर है, फला क्या यही होता है ना, फौरन फला पर नजर से नहीं जाती। कोई खैर की बात आई तो हमें चाहिए कि हम अपने आप को टटोले कि हमारे अंदर है कि नहीं है। अगर नहीं है तो लाए, है अल्लाह का शुक्र अदा करें, इस्तकामत की दुआ करें। कोई शर मुनकर हमारे सामने आया, अपने आप को टटोले हमारे अंदर तो नहीं है तो निकाले, नहीं है तो आइंदा भी बचने की कोशिश करें। लेकिन ये होने के बजाय हमारा ध्यान, हाँ मुसलमानों की बदामालियों का ये भुगतान है, मुसलमानों की बदामालियों का भुगतान नहीं, मेरी बदामालियों का भुगतान, मेरी बदमाशियों का भुगतान, ये हर आदमी को सोच रहे। लेकिन हर आदमी क्या कहता है, योगी और मोदी जो है ना हमारी बदामालियों का भुगतान है, जैसे हमारा हमारे अमान वैसा हमारा, नहीं हमारी नहीं, मेरी। हर शख्स ये सोचे कि मेरी बदमाशियों का भुगतान है, मेरे काले करतूतों की ये सजा अल्लाह ताला की तरफ से। और जब आप इस तरह से सोचेंगे तो अल्लाह ताला को आप पर प्यार आएगा और वो आपकी सलाह फरमा देंगे। खैर नहीं है तो खैर डाल देंगे, खैर की तौफीक दे देंगे, और अगर शर है तो शर को यूं खींच कर निकाल देंगे और आपको पाक कर देंगे। लेकिन हम इसकी फिक्र तो करें, इस अंदाज से सोचें तो अपनी इसलाह के बारे में, और अपने आप अपनी कमियों और खामियों अपने अयूब पर नजर तो रखें। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तग़फिरुक व नतूबु इलैक। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और भी हमारे काम की बहुत सी बातें हैं, जी चाहता है कि वो भी आए, लेकिन वक्त पहले ही बहुत ज़्यादा हो चुका है और इसमें कसूर मेरा नहीं है, कसूर आप लोगों का है। पूछिए क्या कसूर है, इतनी तवज्जो से आप सुन रहे थे, हैं इतनी तवज्जो से आप सुन रहे थे, मुझे हैरत हो रही है। आम तौर पर दीनी बयानात इतनी तवज्जो से लोग नहीं सुनते, और जो बातें आई हैं वो आप लोगों की तवज्जो की वजह से, आप लोगों की तलब की वजह से अल्लाह ताला ने कहा। बातें बेतरतीब हैं, बातें बेतरतीब हुई हैं, लेकिन काम कर। अब हमें क्या करना है, अमल करने की कोशिश करना, अमल करने की कोशिश करना है। और जो कुछ हमने सुना है कहा है, जिस पर अमल करने की हम कोशिश कर रहे हैं उसको अपने तक न रखें। हमारे मिलने जुलने वाले भी होटल में दो चार साथी बैठ जाते चाय पीने के लिए, अरे यार आज मैं गया था फला जगह, वो बच्चियों का मदरसा था, वहाँ इस मौजू पर गुफ्तगू हुई थी, तो मैं सोचता हूँ कि तुमको भी बता दूँ। यहाँ अगर 10 बातें हुई हैं, आप पहली मुलाकात में एक बात बता दें, फिर कभी मुलाकात हुई एक और बात बता दें, फिर कभी मुलाकात हुई एक और बात बता दें, आपको दावत का सवाब मिलेगा। जैसे अभी मैंने बयान किया है, अगर मैंने इखलास के साथ बयान किया तो मुझे आज मिलेगा। ऐसे ही जब आप इन बातों को दूसरे के सामने बयान करेंगे तो वही सवाब जो मुझे अल्लाह ताला दे रहे हैं वही सवाब आपको देंगे। और अगर उसने किसी को बता दिया तो ये आपके सदक़े जारी है, सब बनता जा रहा है, सदक़े जारी। हमारे अंदर ये भी आए, हम शर की बातों का चर्चा तो करते हैं, उसको नकल करते हैं बताते हैं, लेकिन खैर की बातों का चर्चा नहीं करते। हालांकि मुसलमान की शान ये है कि वो खैर का चर्चा करे और शर को अपने पैरों से कुचल दे। जहाँ है वहीं दबा दे, जहाँ है वहीं दबा दे।